हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही है तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सही कर सकते हो। मतलब कि अगर आप गाना सुनते हो और आवाज़ नहीं आती है या फिर आपके पास कोई कॉल करता है और आपका मोबाइल नहीं बजता है, मतलब कि आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो काम नहीं कर रहा है, आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही है, तो ऐसे करके कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही कर सकते हो, यही इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही है, इसको सही करने के लिए मैं आपको 3 से 4 तरीके बताने वाला हूँ। इससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए और आपके फ़ोन में आवाज़ आने लगेगी। तो मैं आपको जो तरीके बता रहा हूँ ध्यान से देखिएगा एंड इन स्टेप को आप अपने फ़ोन में अप्लाई करिएगा। तो स्टेप नंबर 1, सबसे पहले आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन कर लेंगे, सेटिंग्स ऐप को ओपन करेंगे। उसके बाद में दोस्तों आप यहाँ पे नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड वाइब्रेशन का, ये आप देख सकते हो। तो आप यहाँ पे साउंड वाइब्रेशन पे क्लिक करेंगे या फिर अगर आपको ये ऑप्शन यहाँ पे ना मिले तो आप ढूंढ लेना, कहीं ना कहीं पे आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा। ऊपर आपको सर्च का भी ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ पे अगर सर्च कर दोगे साउंड वाइब्रेशन तो आपको डायरेक्ट मिल जाएगा, राइट। तो आप यहाँ पे साउंड वाइब्रेशन का नीचे ऑप्शन देखेंगे मिलेगा, आप इस पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको चेक कर लेना कहीं यहाँ से आपके फ़ोन का स्पीकर बंद तो नहीं है, इसीलिए आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही होगी। तो आपको करना क्या है, इसके लिए आपको नीचे आना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा रिंगटोन, अलार्म, मीडिया। तो मेरे में दोस्तों ये चालू है, लेकिन अगर आपके में इस प्रकार से ये ऑप्शन बंद है, अगर ये बंद है तो आप समझ लेना कि इसी वजह से आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही है। बिकॉज अगर यहाँ से बंद होगा तो आपके मोबाइल की आवाज़ बंद होगी और आप सॉन्ग प्ले करोगे, कुछ भी करोगे तो आवाज़ नहीं आएगी। तो अब आपको करना क्या है, आपको ऐसे करके इसको, आपको इन तीनों को ऐसे फुल कर लेना। यहाँ पे जो मीडिया का ऑप्शन है मेन यही है, आप इन तीनों को फुल कर दीजिएगा ऑन। और अगर यहाँ पे ऑन नहीं है तो, अगर ऑन है तो ठीक है, राइट। तो अगर ऑन नहीं होगा ऑन कर देना, तो आपकी प्रॉब्लम यहीं से ही सॉल्व हो जाएगी। ऑन कर देना और आपको सिंपल बाइक चले आना है और अभी आप देखोगे कि आपकी मोबाइल की जो आवाज़ है वो आने लगी है। तो ये रहा पहला स्टेप, ये आप चेक कर लेना। अगर बंद है चालू कर देना, आपकी प्रॉब्लम यहीं से ही सॉल्व हो जाएगी। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ दूसरा स्टेप। तो अब आप दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, आप अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन में कोई ना कोई इशू आ गया होगा। तो आप अपना फ़ोन रिस्टार्ट कर लेंगे तो वो प्रॉब्लम सोल्व हो सकती है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, पावर बटन को ऐसे दबाए रखेंगे, आपको पता ही होगा, दबाए रखेंगे पावर बटन। रिबूट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ पे रिबूट या फिर रिस्टार्ट लिखा होगा, जो भी आपके फ़ोन में लिखा होता है आप इस पर क्लिक करना, टैप करना। तो अभी आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, देन ऑटोमेटिकली ही ये ऑन होगा। तो मैंने अपना फ़ोन रिस्टार्ट कर लिया और ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो चुका है। तो अब आपको चेक कर लेना है, अब आवाज़ आने लगेगी। अगर कोई थोड़ा बहुत इशू होगा आपके फ़ोन में तो रिसॉल्व हो जाएगी, राइट। तो ये रहे 2 स्टेप। अब मैं आपको लास्ट तीसरा स्टेप बताता हूँ। तो तीसरे स्टेप में आपको करना क्या है, आपको अपना एयरफोन लेना है और एयरफोन को आपको अपने फ़ोन में लगा देना है। उसके बाद में आप कोई भी सॉन्ग प्ले करना लगभग 10-15 सेकंड तक। फिर प्ले करने के बाद सॉन्ग स्टॉप करके एयरफोन प्लग जो होता है उसको निकाल लेना। फिर उसके बाद में देखना, तो हो सकता है कि इससे आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाए और आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो बजने लगे। तीसरा स्टेप, इसको भी आप ट्राई कर लेना। और लास्ट में आपको चौथा स्टेप बता रहा हूँ। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना होगा। बेसिकली आपको लास्ट जो आपका प्रोसेस बचता है, चौथा स्टेप, इसमें आपको अपने मोबाइल को रीसेट करना होगा, जिससे कि आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम चल रही होंगी तो वो प्रॉब्लम सही हो जाएगी और आपके फ़ोन में आवाज़ आने लगेगी। तो रीसेट करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे, नीचे आएंगे, आपको एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन मिल जाएगा, नीचे आप इस पर क्लिक करेंगे, इरेज ऑल डाटा पे क्लिक करेंगे, आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा। और इसके लिए मैं आपको बता दूं कि आपके फ़ोन में अगर इंपॉर्टेंट फ़ोटो, वीडियो, कोई भी डाटा उसे निकाल लेना। उसके बाद में जैसे आप रीसेट पे क्लिक करोगे आपका फ़ोन बिल्कुल नए जैसा हो जाएगा और आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम चल रही होंगी वो सॉल्व हो जाएंगी। अधिक जानकारी के लिए मैंने पहले से ही एक वीडियो बना दिया हूँ कि मोबाइल को कैसे रीसेट करें, तो उस वीडियो का लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप उस वीडियो को देख के आप अपने मोबाइल को रीसेट कर सकते। तो ये आपके मोबाइल में कुछ प्रॉब्लम होती है जिससे आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आती है।
अब मान लीजिए अगर आपने इन सभी स्टेप को कंप्लीट किया फिर भी आवाज़ नहीं आ रही है, तो इसका मतलब फिर आपके मोबाइल से कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो उसके लिए आपको फिर अपने मोबाइल के सर्विस सेंटर पे विजिट करना पड़ेगा, या तो आप किसी नज़दीकी मोबाइल शॉप पे अपना फ़ोन दिखा सकते हैं, और कोई भी प्रॉब्लम होगा तो वो सोल्व कर देगा, राइट। ओके, तो ये रहे कुछ स्टेप, कुछ तरीके। इन तरीकों को आप अपने फ़ोन में अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन की सेटिंग्स से कोई ना कोई प्रॉब्लम होगी तो वो सॉल्व हो जाएगी और आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और इस वीडियो से अगर आपको जानकारी मिली हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आओ सब्सक्राइब करिएगा। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और मैं आपसे मिलूंगा ऐसे ही नई यूजफुल एक्साइटिंग वीडियोस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।